हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज हम लोग जानेंगे कि ओप्पो A16 फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम है तो उसको कैसे ठीक करें। तो उसको ठीक करने के लिए सबसे पहले हम अपने फ़ोन के सेटिंग में जाएंगे, सेटिंग ओपन करेंगे और सेटिंग ओपन करने के बाद ऊपर की तरफ ऐसे प्रेस करेंगे तो यहाँ पे दिख रहा है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। और क्लिक करने के बाद ये जो है वॉल्यूम मीडिया लिखा हुआ है, ये आप लोगों में ऐसे थोड़ा सा होगा, कम होगा। इसको क्या करना है, आप लोगों को ऐसे प्रेस करके पूरा कर फुल कर देना है। और नोटिफिकेशन को भी करना चाहते हैं तो ये भी आप लोगों में ऐसे थोड़ा कम होगा, इसको भी ऐसे पूरा फुल कर देना है। और अगर आप सभी करना चाहते हैं तो सबको ऐसे फुल कर सकते हैं। सबको ऐसे फुल कर दीजिएगा तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। ये ऐसे ही करने के बाद आपका प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए मिलते हैं ऐसे वीडियो के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।